नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास लैपटॉप आया है कॉम्पैक्ट का। इस लैपटॉप में प्रॉब्लम है कि जैसे ही हम लोग बटन प्रेस करके ऑन करेंगे ना, तो फ़ैन जो है बहुत ही अजीबोगरीब सा आवाज़ करेगा, बहुत ही ज़्यादा साउंड करेगा, इरिटेटिंग करेगा। ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, आप साउंड सुन सकते हैं। बहुत ही लाउड है। मैं एक बार बंद करके फिर से ऑन करता हूँ। ये देखिए। तो अब हम लोग इसको सही करेंगे। तो सही करने से पहले सबसे पहले जो है, इस लैपटॉप का बैटरी खोल लेना है, एकदम ना भूलें। सबसे पहले आप बैटरी खोलेंगे। इस तरीके से आप बैटरी खोलेंगे। सब मॉडल के अलग अलग तरह के खुलते हैं। इस मॉडल में इसमें हैं। अब जो स्क्रूज है, सारे स्क्रू हटा लेंगे। ये प्लस का स्क्रू ड्राइवर चाहिए आपको, जो मेरे पास है। तो सारे स्क्रूज खोल लेंगे इस तरीके से धीरे धीरे। वीडियो को मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया है, तो आप देख सकते हैं एक एक करके सारा स्क्रू खुल गया। इसी तरह से हम लोग कीबोर्ड खोलेंगे और कीबोर्ड का जैक जो है वो हम लोग निकाल देंगे। कोई भी स्क्रू ड्राइवर या माइनस की मदद से इस तरह से प्रेस करेंगे और आराम से निकाल लेंगे। और एक नट होता है, ये ब्लैक कलर का बेजल बाहर आएगी। और ये टच पैड का वायर भी खोल लेंगे। पावर बटन का खोल लेना है। अब इसको ऊपर तरफ थोड़ा सा स्लाइड करेंगे ना, तो ये बाहर आ जाएगा। आराम से धीरे से करना है, ऐसे करके स्लाइड करेंगे। ये खुल गया आराम से। बस इसी तरह से स्पीकर्स बाहर निकाल लें, हिंज के चारों नट खोल लें और स्क्रीन बाहर निकालना है। ये देखिए, चारों नट जैसे खुले हुए हैं। बस अब स्क्रीन को बाहर ले निकाल लेंगे हम लोग। धीरे से बाहर निकाल लिए। फिर जो टॉप कवर है, साइड से कहीं से भी आप पकड़ के, जैसे ओटीडी के पास से पकड़ के आप आराम से इसको बाहर निकाल सकते हैं। ये आराम से ऐसे ऐसे करके ये भी खुल गया। अब देख सकते हैं कि फ़ैन के पास में बहुत सारी धूल बैठी हुई है, बहुत सारी धूल बैठी हुई है। और ज़रूर इसके फ़ैन के अंदर कुछ गया है, इसलिए वो साउंड कर रहा था। देख सकते हैं आप कितना गंदा हो गया ये लैपटॉप। ये देखिए। अब ये इस बोर्ड को भी हम लोग आराम से निकालेंगे। ये दिखा देता हूँ कि कितना गंदा हो गया है लैपटॉप। बोर्ड को बाहर निकालेंगे। ये देखिए, फैन का वायर है ये देखिए, इतना झूल जमा हुआ है। ये डस्ट है जो बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल में जमा होते होते एक बड़ा धूल हो जाता है। तो ये सब हम लोग साफ़ कर लेंगे बाद में, लेकिन अभी फ़ैन की तरफ चलते हैं। ये देख लीजिए कितना गंदा है, उसको रख देते हैं। फ़ैन में दो नट टाइट है, दोनों नट को हम लोग खोल लेंगे। ये वाली नट, फ़ैन के दोनों नट खोल लेने आराम से। ये देखिए फ़ैन, ये रहा पेपर का टुकड़ा जो गिरा। यही जो पेपर का टुकड़ा था वो साउंड कर रहा था। और ये देखिए धूल, इतने सारे झूल जम गए हैं। इसकी वजह से क्या होता है ना कि आपका फ़ैन का जो हवा है वो सही तरीके से बाहर नहीं निकल पाता है। आपका लैपटॉप हीट होता है, हैंग होता है, गर्म होकर बंद हो जाता है। ये देखिए कितना सारा धूल था। और ये जो पेपर थे, यही पेपर जो था इरिटेटिंग साउंड, एकदम नॉइज़ निकाल रहा था। तो अब हम लोग क्या करेंगे, जहाँ फ़ैन लगती है उस एरिया को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। फ़ैन को भी कैसे साफ़ करेंगे वो भी दिखाऊंगा, वो साइड कर देता हूँ।
अब ब्रश के थ्रू जो है वो बॉडी को आराम से, अभी आपको डस्ट देखें कितना डस्ट था, ये ज़्यादा नहीं, ये 1 साल पुराना है, 1 साल बाद सर्विसिंग हो रहा है, 1 साल पहले ये हो चुकी थी मेरे पास से, ये दूसरी बार हो रही है। ये देखिए डस्ट एकदम काला कोयला जैसा। आराम से ब्रश के थ्रू साफ कर लेंगे। आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा लैपटॉप के अंदर धूल होता है, तो आपके भी लैपटॉप है और काफ़ी दिनों से अगर वो सर्विसिंग नहीं हुआ है, हीट हो रहा है, तो वो खुद आप इस तरीके से लैपटॉप को खोल के आराम से साफ ऑफ कर लें अच्छे से और बढ़िया से उसको चलाएं। ये देखिए इस तरीके से साफ करेंगे। मेरे पास ब्लोअर भी है, एयर ब्लोअर, तो ये हम आपको दिखा रहे थे कि ब्रश से आप कैसे साफ़ कर सकते हैं। तो हम अपने एयर ब्लोअर से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। ये मेरा एयर ब्लोअर है, बस 1 2 3। आप देख सकते हैं कि ये पूरा जितना भी डस्ट था वो सारा क्लीन हो गया। अब हम लोग फ़ैन को भी इसी तरह से साफ़ करेंगे। तो इस फ़ैन में देखें 4 स्क्रू लगे हुए हैं, ये चारों स्क्रू को खोल लेना है पहले। खोल के फिर इस तरीके से आप बाहर निकालेंगे उसे और ब्रश के थ्रू अच्छे से साफ़ कर देंगे। तो थोड़ा क्लोज करके दिखाता हूँ अच्छे से। ये जो एकदम फाइन घूमना चाहिए। तो जो डस्ट है वो देख लीजिए कितना सारा डस्ट है। तो मैं इसे साफ़ करूँगा अभी। वही ब्रश ले लेंगे एक छोटी सी, ये देखिए इस तरीके से धीरे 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 आप देख सकते हैं जो डस्ट है वो क्या, इसीलिए मैंने वाइट पेपर रख दिया है कि आप वो डस्ट देख सके जो फ़ैन में था, जो फ़ैन आवाज़ कर रहा था और किस तरीके से इसको साफ़ करना है। बहुत ही प्यार से साफ़ करना है, बहुत नाजुक होता है। ये देखिए जितनी वजन फ़ैन की नहीं थी उससे लग रही है कि उससे ज़्यादा का तो धूल उसमें था। तो आप इसी तरीके से डस्ट को आराम से साफ़ कर लेंगे ब्रश लगा के इस तरीके से। अभी फ़ैन को खोल के भी मैं बताऊंगा कि कैसे उसको ठीक करते हैं। मान लीजिए आपका फ़ैन अच्छा सा घूम नहीं रहा है, ये तो अच्छा घूम रहा है लेकिन फिर भी मैं इसे फ़ैन को खोल के थोड़ा सा ग्रीसिंग वगैरह कर दूंगा। तो अब मेरा ये एयर ब्लोअर से मैं इसको स्वाहा इस तरीके से साफ़ कर ली। ये देख सकते हैं एकदम फाइन घूम रहा है, लेकिन फिर भी मैं इस फ़ैन को खोल के अब बताऊंगा कि शायद आपका फ़ैन वो शायद फाइन ना घूमे, तो आप क्या करेंगे उसके साथ। तो इस फ़ैन को इस तरीके से आराम से उठाएंगे ना, तो ये फ़ैन बाहर आ जाएगी। जब ये फ़ैन बाहर आ जाए तो अच्छे से ब्रश लगा लीजिए और ये जो फ़ैन है ना, इसमें ब्रश से और कोई कपड़े से उसके अंदर हल्का सा प्रेस करके सारा डस्ट जो है वो आप निकाल लेंगे। इस तरीके से डस्ट निकालेंगे। पूरा अच्छा से अंदर साफ़ हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे ना, इस पर वैसलीन लगा देंगे इसके अंदर। ये मेरे पास वैसलीन है, बहुत बड़ी डिब्बी है, 2 4 साल से चल रही है, फ़ैन पे ही लगाता हूँ सिर्फ। तो थोड़ी सी वैसलीन और फ़ैन के बीचों बीच जो है, कॉइल के बीचों बीच इस जो छेद है उसमें हम लोग डाल देंगे इसको और फिर फ़ैन को इसमें फिट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको फिट कर देना। ये फिट हो गया अच्छे से। ये देखिए बहुत अच्छे से घूम रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे ना, जो हीट सिंक है ना, उस हीट सिंक पे भी थोड़ा मोड़ा ब्रश लगा के उस जितना भी डस्ट है वो साफ़ कर लेंगे। हीट सिंक खोल के भी साफ़ कर लेंगे और थोड़ी सी पेस्ट लगाएंगे। तो ये पहले बोर्ड में पूरा सारा जितने भी धूल वूल थे वो सारा साफ़ कर लेंगे, फिर हीट सिंक साफ़ करेंगे। हीट सिंक जो होता है ना वो 4 नट से टाइट होती है प्रोसेसर के ऊपर। तो स्क्रू ड्राइवर की मदद से वो चारों नट को खोल लेना आराम से।
उसका पेस्ट क्या होता है ना, वो सूख जाता है। तो जब आप कंपनी से न्यू लेते हो तो उस पेस्ट का तकरीबन 2 ढाई साल बहुत अच्छा चलता है, पेस्ट सूखती नहीं है। उसके बाद में आपको खुद से वो खोल के या कहीं से सर्विस सेंटर से खुलवा के उसमें पेस्ट लगाना होता है। आप देख सकते हैं एकदम पेस्ट जो है ना वो एकदम सूख चुका है। ये देख एकदम ज़रा सा भी नहीं लग रहा है। इस पे पेस्ट एकदम लिक्विड होना चाहिए। ये धूल जो है वो मैं साफ़ कर दे रहा हूँ। ये साफ़ हो गया है। अब ये आता है थर्मल पेस्ट। आप कहीं भी ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो या लोकल मार्केट पे खरीद सकते हो। ये 50 से 100 रुपए के बीच का आता है। तो आप जितने में भी खरीद लो। तो वो वाइट वाली मत लेना, डेस्कटॉप वाली। ये थोड़ी सी ब्राउन कलर की होती है। लैपटॉप में लगाने के लिए मांगोगे तो आप आराम से ले सकते हैं। तो ये देखिए, ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, थोड़ी सी यूज़ करनी है। चिप के जो ऊपर का निकल पार्ट है ना, वो ढक जाना चाहिए बस। आप सोचोगे पूरा प्रोसेसर है उसके ऊपर डाल दो, तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं है उससे, लेकिन उतना ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से फिट करके नट टाइट कर देंगे। फ़ैन देखिए मेरा फिट हो गया है। अब हम मदरबोर्ड को जो था पूरा साफ़ सुथरा है, देख लीजिए। और फिर इसको हम लोग जैसे हम लोग खोले थे उसी तरीके से इस पर फिट कर देंगे। ये सारा हमने फिट कर दिया है, सारे नट टाइट कर दिए हैं। अब थोड़ा सा वीडियो में पास करके ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए कोई भी साउंड नहीं है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और अपना लैपटॉप को